हेलो गाइस, मैं अभी उत्तर प्रदेश के एक छोटे से कस्बे में हूँ, धारूपुर में। यहाँ पे बहुत ठंडी है, विंटर पूरी तरीके से आ चुका है और मैं मॉर्निंग वॉक के लिए निकला हूँ और पूरा हाथ वगैरह सब टोटल फ्रीज़ हो गए हैं। लेकिन आप मेरे वॉइस में भी देख सकते हैं कि कैसा पूरा वॉइस एकदम ठंडा होने की वजह से क्लियर नहीं निकल पा रहा है। तो एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पे नॉर्थ में, बहुत मज़ा आ रहा है। देखिए जैसे ये पीछे की सड़क देखिए आप, पीछे की सड़क है, ये अगल बगल के नज़ारे हैं और कुछ बस मेरे बगल के ये आगे कुछ नहीं दिखेगा क्योंकि पूरा फॉग है, ये साइड भी और ये साइड भी। और देखिए इक्का दुक्का गाड़ियाँ यहाँ से गुजर रही हैं और अभी देखना ये थोड़े दूर जाने के बाद ये गाड़ी नज़र भी नहीं आएगी। बस देखिए अभी धुंधला आ गई हैं और थोड़े देर पे बिल्कुल इनविजिबल हो जाएगी। अब देखिए अब बिल्कुल कुछ भी नहीं दिख रही है, इतना यहाँ पे स्मॉग है। और देखिए मुंह से कैसे धुआं निकल रहा है। कैमरे में वैसे कवर नहीं हो पा रहा है लेकिन मुंह से धुआं निकल रहा है। ठंडी बहुत है, मज़ा बहुत आ रहा है। देखिए सुबह के 6-6:15 बजे का नज़ारा है और 6:15 बजे भी ऐसा है कि कुछ दिख नहीं रहा है। बाइक्स वगैरह ही चलाना यहाँ पे बहुत मुश्किल है। देखिए मैं आपको अगल बगल के नज़ारे दिखा रहा हूँ। जैसे आप देख सकते हैं वहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा है, कुछ नहीं दिख रहा है। और मैं इवन फ्लैश भी ऑन रखा हूँ तभी ये सारी चीज़ें दिख रही हैं। बहुत ज़्यादा ठंडी है, बहुत ज़्यादा ठंडी है। और मैं ऐसे ही लाइफस्टाइल पे वीडियोस बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और तरह तरह की वीडियोस आपको देखें। ये देखिए यहाँ पे चिड़ियों की चहचहाहट, जो कि शहरों में अब तो पूरी विलुप्त सी हो गई है। जैसे 2.0 में भी अभी यही दिखाया गया था। और हम बहुत ही अनफॉर्चुनेट हैं कि जैसे अब मैं रिकॉर्ड करना चाह रहा हूँ तो ऑलमोस्ट वॉइस बंद हो गई है, दूर कहीं से आ रही है थोड़ी थोड़ी। देखिए शायद ये कोयल की आवाज़ है क्या, मैं क्लियर नहीं हूँ। मम्मी से पूछ के बताऊँगा। लेकिन वैसे ये बहुत मज़ेदार है, सर्दी भी है लेकिन यहाँ पे मॉर्निंग वॉक करना बहुत मज़ा है। वो देखिए अभी जैसे पास में जाएंगे वो रास्ते क्लियर होंगे, अभी तो बहुत धुंधला है। सौरभ्स लाइफस्टाइल व्लॉग करके मेरा चैनल है, उस पर आप विज़िट कीजिए, आपको तरह तरह के वीडियोस हम प्रोवाइड करते रहेंगे। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, थैंक्स अ लॉट। अभी आप लोग देख रहे हैं, मैं अभी एक यहाँ पे बहुत ही पुरानी शिवालय है वहाँ पे जा रहे हैं और यहीं पे एक हिस्टोरिकल प्लेस भी है, वो है नौलखा पैलेस। तो नौलखा इस्टेट ऐसा करके है, वहाँ पे पहले के बहुत पुराने यहाँ के जो क्षत्रिय वंशज थे ठाकुर, वो नौलखा ठाकुर कहे जाते थे। उस टाइम पे उनके पास नौलखा हार हुआ करता था, ऐसे यहाँ के लोग बोलते हैं। और
बहुत बड़ी बड़ी कोठी है, बड़े बड़े घर हैं, महल हैं, पुराने भी अभी भी महल हैं। और शायद उन्होंने ही ये मंदिर भी बनवाया था, शिवालय, ये शिवालय। और ऐसा कहते हैं कि ये स्वयंभू है। मैं अभी सुबह का टाइम है तो अर्ली इन द मॉर्निंग मैंने बात नहीं लिया है, तो ऐसे बोलते हैं कि बिना बात लिए मंदिर में नहीं जाना चाहिए। तो इसमें अंदर नहीं जा सकता हूँ। नेक्स्ट टाइम विज़िट करूँगा तो आपको ज़रूर दिखाऊँगा। यहाँ ये मंदिर है, अंदर शिवालय है और स्वयंभू है वो शिवालय। और ये माता पार्वती का है। तो इन दोनों को एक ही रस्सी में एकत्रित कर दिया गया है, बंधन के द्वारा बांध दिया गया है, एक साथ कर दिया गया है। और देखिए भक्तगण सुबह सुबह आ चुके हैं, छोटा बच्चा भी है यहाँ पे। और वो साइड जो है वो नौलखा स्टेट है, वहाँ पे तालाब है। पहले वहाँ पे वो स्नान वगैरह करते थे उनकी रानियाँ और वो लोग, और बहुत सारी चीज़ें हैं। नेक्स्ट टाइम नौलखा स्टेट में भी विज़िट करेंगे, वहाँ का वीडियो भी आपके लिए अवेलेबल कराएंगे। देखिए कितना दार्शनिक नज़ारा है। ये देखिए चिड़िया, ये देखिए उड़ गई। जय महाकाल। मॉर्निंग वॉक से, और मैं मॉर्निंग वॉक से रिटर्न हो रहा हूँ तब का ये नज़ारा है। आप सोच सकते हैं कि अभी भी कितना फॉग है। देखिए ये सब लेयर है, ये देखिए। तो अभी जैसे जैसे जाएंगे वैसे वैसे क्लियर होगा। फिलहाल कैमरे में तो बहुत ज़्यादा कैप्चर हो रहा है, अदरवाइज़ यहाँ पे कुछ दिख नहीं रहा है। कैसे जाएंगे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, मतलब रास्ता क्लियर नहीं है। तो इतना ज़्यादा ये है। देखिए जैसे पास जाते जाएंगे रास्ता क्लियर होगा। शायद नीचे से क्लियर है, ऊपर ही है। देखिए एक ऐसा लेयर हो गया है, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। लेकिन बहुत ठंडा भी है। ऐसा लग रहा है ऐसे हाथ से ऐसे करूँ।